लखनऊ वालों की आपको मंदी खानी, वो भी सिर्फ 5 रुपए में। चलिए आपको लेके चलता हूँ अल बतील, जो कि एक इंडो टर्किश रेस्टोरेंट है। ये लेकर के आए हैं आपके लिए एक धमाकेदार ऑफर, जिसमें अगर आपका बिल 695 या उसके ऊपर होता है तो आपको एक मंदी मिलेगी, वो भी सिर्फ 5 रुपए की। इनके मेन्यू से हमने ट्राई करी कुछ स्पेशल डिशेस, जिसमें सबसे पहले आया हमारे लिए अल्फाहम पेरी पेरी, शवाया अरेबिक, हुमुस बेरूती एंड टर्किश ग्रिल। टर्किश ग्रिल बहुत जायकेदार था। और ड्रिंक्स में हमने ट्राई करी रेनबो एंड स्ट्रॉबेरी मॉकटेल। डेजर्ट्स में मेरी रिकमेंडेशन पे इनके वहाँ का स्पेशल इजिप्शियन ओमाली एंड अरेबिक कुनाफा जरूर ट्राई कर लीजिएगा। ये इनके इंडिपेंडेंस डे ऑफर्स हैं, जो कि वैलिड है फ्रॉम 6 अगस्त टू 18 अगस्त। और जो फर्स्ट 200 कस्टमर्स रहेंगे उनको एक 5 रुपीज मंदी कूपन अलग से भी दिया जाएगा, जिसको वो रिडीम कर सकते हैं आफ्टर 18 अगस्त।